抗议者手持标语，高喊口号，表达他们的愤怒。से ये पूछना चाहते हैं जिस दवाई पे अन्य राज्यों में पहले से प्रतिबंध था, वो मध्य प्रदेश के बाजारों में बिक कैसे रही थी? 印度中部马德雅邦近日传出孩童服用咳嗽糖浆死亡事件，而且案件还不止一起，引发众怒，谴责政府官员要求问责相关的卫生官员和药品管制人员。बाद से जो लैब रिपोर्ट आई है, उसमें ये मालूम पड़ा कि इसमें जो कंपाउंड होता है डाइथाइल ग्लाइकॉल, वो परमिसिबल लिमिट से जो है वो बहुत ज़्यादा था, और इस वजह से जो है14名孩童服用一款名为 Codriff 的咳嗽糖浆后死亡。这款糖浆在事后被验出有毒物质二甘醇，且含量高达48.6%。所谓的二甘醇是一种用于工业溶剂的有毒物质，即使少量摄入也可能致命。民众批评当局监管不力，事件让在野党在全国各地发起抗议，为多数死亡儿童开立处方的医生6号也遭到逮捕。मेरे बच्चे को 16 अगस्त को नॉर्मल बुखार आया था, तो आया उन्होंने जो भी सायरप और टैबलेट दिया, 3 दिन तक खिलाए उसको, कुछ आराम नहीं दिखा तो फिर 20 तारीख को फिर लेके आए, तो 23 तारीख को हमने सीधा छिंदवाड़ा लेके गए। 1 तारीख को शाम को बच्चे ने दम तोड़ दिया था। 印度各邦也展开稽查行动，确保药品下架。14 मौतों की हमको रिपोर्ट हुई है, जिनको हमारे यहाँ से स्वच्छंद राशि स्वीकृत हो चुकी है और उनके अकाउंट्स में भी पैसा पहुँच गया है। 8 बच्चे अभी नागपुर हॉस्पिटल में भर्ती हैं, छिंदवाड़ा के।虽然当局表示已经开除药品检查等官员，并会见家属发放慰问金，不过再怎么做，已经无法挽回这些无辜孩童的性命。TVBS 综合报道。